हेलो नमस्ते, सिमेंटिक टेक्सटाइल प्राइवेट लिमिटेड की एक और वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। क्या हुआ सर, क्यों परेशान बैठे हो? क्या बताऊं सर, मेरा सरकारी विभाग में पैसा अटका हुआ है। ओहो, बस इतनी सी बात के लिए सर पकड़ के बैठे हो आप? इतनी सी बात? ये इतनी सी बात है? जब सीपी ग्राम हो तो फिर परेशान क्यों होना? सीपी ग्राम ये क्या है? सीपी ग्राम में पैसे के साथ और भी सरकारी समस्याओं को दर्ज किया जा सकता है। सीधा पीएमओ से जुड़े समस्या का समाधान पाएं 48 घंटों के अंदर, और संतुष्टि ना होने पर अपील भी कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए कमेंट में दी गई पूरी वीडियो को देखें।